ये भी हो जाएगा। हाँ, पानी कम है। तुमने कहा ये देखिए पैंडल टूट गया है इसका साइकिल का। कितने का पैंडल लगेगा मिस्त्री जी? 20 रुपये का। इतना सस्ता है इंडिया में। बढ़िया वाला डलाई है, ये तो इमरजेंसी के लिए पड़ रहा है। पाकिस्तान में कितने का लगेगा अंकल ये अभी वाला? तो डलवाया था, अभी कितना पाकिस्तान में रुपया 120 रुपये का। 120 रुपये का और यहाँ सिर्फ 20 रुपये का। पाकिस्तान पैसा वाला पार्टी है भाई। बढ़िया होता है। पाकिस्तान एक बार डला में दो। पैसा वाला पार्टी है। नहीं, जो यहाँ 5 रुपये का बाहर जाता है वही 20 रुपये का हो जाता है। ले जाने का खर्चा होता है। मेरा चाय भी गिरा देगा क्या? देखना, मेरा चाय नहीं गिरा देना कहीं। हाँ? मेरा चाय नहीं गिरा आपका चाय नहीं गिरेगा। देना। हाँ। ये देखिए मिस्त्री जी का चाय पड़ा हुआ है यहाँ पे। ये रहा है चाय। देख लो भैया, 1 मिनट 20 सेकंड में हो गया आपका काम। ये देखिए 20 रुपये। अब गेलो का चला